particular subjects related to introduction to contemporary in international politics. And I hope most of you people may be directly or indirectly are following few international issues related to politics or maybe the international relation. And international relation and politics, there are various people who consider both these topic are interrelated or maybe synonyms, but there is a broad spectrum of the international arena why international politics is only a component of international relation and therefore much narrower. International relation concerns the relation or foreign affairs of nations. International politics deals with the political relation of states and focuses on how states collectively respond to the emerging global issues. But because whenever in our own country's politics, because there are various contemporary issues related to the thing called international politics or international relation, I hope most of you are following few things. Maybe, for example, at present there is a presidential election is going on in America, and the result of that particular election is going to impact in a big way the international politics. Because if Donald Trump won the election, I hope if you are following the election of America, then there are huge lot of discourse put forward by the Donald Trump with regard to various things, specifically the international terrorism and other. And on the other hand, Hillary Clinton, in her various speeches, he categorized Donald Trump as a maniac. कि भैया इससे तो और भी प्रॉब्लम अमेरिका की बहुत बढ़ जाएगी. बिकॉज ही इज सेइंग कि अगर मैं आ गया तो अमेरिका में जो हाँ डिसाइसिव चीज़ें भी हैं, लेकिन ना भी जो बहुत सारी चीज़ें और मेन चीज़ है कि मैं आऊँगा तो जो मुस्लिम पॉपुलेशन का यहाँ पे आना जाना लगा रहता है, मैं उसको बंद करा दूंगा. यानी इमिग्रेशन. तो खैर ऐसे बहुत सारे इश्यूज़ हैं जो आप लोगों को पता होंगे, लेकिन आई विल रिलेट माई presentation with the theoretical aspect of international politics, and during the discussion I may give you examples related to the world politics or the related issues or current affairs related to international politics. So first, I hope all of you understand the thing called what are the difference, because when we speak about the politics means the political relation. Yeah, Delhi ki ek ladki ne talk kiya, सबको अच्छा लगा. कुछ घंटे बाद हमें पता चला अच्छा वो लड़की दलित थी. एंड उसके बाद यानी पहले तो था कि लड़की है, यानी मैं दिल्ली से हूँ. वो आर ट्राइंग टू वू दी दलित पीपल, दैट इज व्हाई दे आर मिशिंग दैट पर्टिकुलर गर्ल कि भैया आपने तो बहुत अच्छा किया. तो वो एक चीजें हैं जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में भी आती है. पॉलिटिक्स आइसोलेशन में नहीं है, हमें उसको देखो. गोइंग बाय द हिस्ट्री ऑफ स्टेट एंड देयर आर पीपल हु आर सेइंग कि द फॉर द फर्स्ट टाइम वी हैव डेवलप्ड द टर्म कॉल्ड नेशन स्टेट विद द हेल्प ऑफ द ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया. उससे पहले तो कुछ था ही नहीं. क्या वो मैं भी बाद की स्लाइड्स पे उस पर कंटिन्यू कर. इन्फ्लुएंसिंग माई इंटरनल पॉलिटिक्स, तो आपने मेरी सॉवरेनिटी को खत्म कर दिया, आप नहीं कर सकते. तो अगर मैंने मान के बैठ गया यूएनओ भी कर रहा है, मैं तो नहीं मानूंगा. यूएनओ के भी बहुत सारे काम चलते रहते हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, दिस दैट एंड ऑल. सो द की इंट्रोडक्टरी कॉन्सेप्ट रिलेटेड टू पॉलिटिक्स, ऑयल कम लेना शुरू कर दिया था, या एक टाइम पे तो आ भी नहीं रहा था. और ऑयल रिफाइनरीज का ये भी होता है कि हमारा काफ़ी ऑयल ईरान से आ रहा था, और हमारी जो रिफाइनरीज हैं
जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं वो क्योंकि हर कंट्रीज का वेस्ट एशिया से जो ऑयल आता है, हर कंट्री का ऑयल की क्वालिटी भी अलग अलग होती है. तो जो हमारी रिफाइनरीज कंपनीज थी उनको आदत थी या उनकी जो टेक्नोलॉजी थी वो ज़्यादातर कि ईरान से जो ऑयल आता है उसको वो ठीक करके सप्लाई करते थे, तो उनको उसमें भी टाइम लग रहा था. बात चाइना से, क्योंकि जब तक रियासतें थी तब तक चाइना कभी भी पिक्चर में नहीं था. और तीसरी चीज कि फ्रंट फुट पे इंडिया आगे क्यों नहीं है, पूरे एशिया में क्या कोई हमारा नेचुरल फ्रेंड है? So do you think this change in the foreign policies can be stopped by having institutions like example, I mean like RBI, where the minimum interference is there of government and a standardized policy remains over the years with those respective nations? Because most of the foreign policy which we study, most of the problems that has come is because of change in the government. काफी अच्छा रहा नेतृत्व साधना का. और अगर सही बात बोलूं तो एक बहुत अच्छी साधना है जो प्रबोधनी और उनके लोग मिलके चला रहे हैं, क्योंकि भारत में अभी भी यूथ लीडरशिप उस तरह की डेवलप नहीं हो पाई है जो थोड़ा मैच्योर हो और जो देश को आगे ले जाने की बात करे. बाकी अदर कंट्रीज़ में एक ट्रेनिंग का बहुत बड़ा और अच्छा प्रोसेस होता है, और प्रबोधनी ने इसको इनिशिएटिव लिया और ये छठे साल में ये चल रहा है, तो काबिले तारीफ़ है. क्योंकि नेता पैदा नहीं होते, नेता बनाए जाते हैं. और आज जिस तरह से ज़माना बहुत तेज़ी से बदल रहा है, तो हमारे फ्यूचर लीडर्स में क्या क्या काबिलियत होनी चाहिए, क्या सलीके होने चाहिए, वो कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस से ही आते हैं या इस तरह के ट्रेनिंग प्रोग्राम से ही आते हैं. तो इस तरह के प्रोग्राम जितने ज़्यादा हो उतने अच्छे हैं, क्योंकि जितने लोग होते हैं उनको 5-6 दिन आके वो लोग रहते हैं एक साथ, और वो डिफरेंट कल्चर सोसाइटी और क्षेत्र से आते हैं, तो एक दूसरे को जानने का मौका भी मिलता है. और जब वो मौका मिलता है तो उसके माध्यम से वो अपने देश को भी समझ पाते हैं. और उसके साथ साथ जो विशेषज्ञ आते हैं उनके एक्सपीरियंस का भी उनको फ़ायदा मिलता है, और वो अपनी थिंकिंग को डेवलप कर पाते हैं. और आज की डेट में अगर देश को आगे ले जाना है तो एक मैच्योर थिंकिंग का होना बहुत ज़रूरी है, और उसके लिए नेतृत्व साधना और प्रबोधनी ने एक बहुत अच्छा मंच दिया है.